काउंटी टीवी चलाले काउंटी ई भीतर चट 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 करছে আর फोटो आसुरी ना तो ফটো बाकी देखो देखिए फुलमा काना है लेके सजामा দেখুছি আর এইখান কে চট চট করছি। गुड मॉर्निंग फ्रेंड आके इलेक्ट्रॉनिक चैनल थी अपन आगे स्वागत इटा तो शुणी पारे कस्टमर आम काना कहले टीवी क्या असुविधा है ताले स्टार्ट करूँ ये वीडियो निश्चय आपको भल लगा जब मो चैनल थी अच्छा ताले सब्सक्राइब करदे और बेल आइकन नंबर दबाई देवे जानते कि नया वीडियो आम अपडेट पाइपर ठीक अच्छे ताले टीवी खुलू है देखो टीवी नोट मैंने खुला हो देखो नोट खुल सारापर चेक करूँ कौन असुविधा हो नोट सब खुला होगा आम आगे लाइन देखना चेक करवा के नोट से आवाज़टा हो ठीक अच्छे देखो लाइन दिया एसटी केप आरो देखो लिकेज अच्छे जेनटा आवाज हो एसटी केप बिल फाटी देखिए यहाँ जूम कर देखिए देखिए एटा गोटा गोटा में फायरिंग हो सही कर झाड़ी दबा ये सफा कर दबा एयर कूलर मेसीन थी बहुत डस्ट है आम काम करवा देखो सब क्लीन हो सारापर आम टीवी के चलावा हम एसटी के ग्राउंड शॉर्ट करना एसटी के फुलवा ना तो कोरोना ठेना स्टक रही थी देखो एसटी के एकदम फाटी है हमें एसटी के गोटे चेंज करवा बोला हमें एसटी लगे एसटी के लगी से जगह भल से क्लीन करना से आगे सर्ट करदे टे आ बहुत दाग जेनटा कि आम एमरी पेपर टे रखीदे कार्बन छड़ेदमा टे तापर आम ये इन्हें बार्निश कलर देले हवा जेन बिल कलर देले हवा मुझे ठाने नपालिश यूज कर जेनटा कि सजे सजे मिलीगला एटाके टे भल से टे सब आड़े टे लगेदमा जेनटा कि छिटिया मिटिया जेन टिके क्रेक दाग मान अच्छे से चिकन हो आम एसटी केबल वाले ठीक पड़वा या देखो भल से मुझे कलरटा दे देली देखो नया एसटी केप आम लगामा चूनाटा आम काटिदेमा देखो चूनाटा आप देखा दे कैमरा काटी लगे एसटी केपटा लगा दे और पिन के सोल्डिंग मार दे वोल्टेज सोल्डिंग मारवा पड़वा सोल्डिंग मारिक अठा बिलाउंडा जेन दिया कलर सुखी देवा आम ये फिटिंग करवा एसटी के फाटी बेल ये सब साउंड मान होता देखो कैप फिटिंग होगा ये पिक्चर टुकड़े फिटिंग कर देवा भलसे और साउंड किसी हुए नहीं किस फायरिंग हुई नहीं हुए केब लगे सब डिस्टर्ब होता देखो मुझे टीवी लाइन देखना टेस्ट कर दीजिए फिलामेंट भी आसीगला टीवी चलना पकड़ टिके
लाइट टी एडजस्ट करदे एक्सट्रा जेनटा टी मिसिंग हो तापर आम ये वीडियो कनेक्शन देना टीवी चलामा आपको देखे दे टीवी चलेकिना ये टीवी गला उल्टे इे आम इे देखो टीवी बनागला आम ये वीडियो कनेक्शन दबा तो देखी पारे एसटी केप केन्दा बदलाला जे एसटी केप फाटी जे सब डिस्टर्ब मान होता एसटी केप बदले देवागे आम टीवी चलीगला ठीक अच्छे वीडियो यदि भल लगा आपने सब्सक्राइब लाइक करदे बेल आइकन बटन दबाई यहाँ थोड़ा लगी नवा नवा वीडियो मैंने मुझे जेनटा छाड़बी आपण मैंने देखिपारे थैंक यू।